हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैंने फ़्लिपकार्ट से एक फ़ाइल ऑर्डर की थी जिसकी आज डिलीवरी हो गई है। सो आज मैं अपने फ़ाइल की अनबॉक्सिंग करने वाली हूँ। वैसे ये फ़ाइल मैंने फ़्लिपकार्ट से ऑर्डर की थी। इसके प्राइस 250 रुपीज़ है। और गाइस, फ़ाइल की क्वालिटी भी बहुत अच्छी है। और मैंने ये फ़ाइल वैसे इसलिए ली थी क्योंकि मुझे कॉलेज में एडमिशन कराना था, तो मेरे सारे डॉक्यूमेंट एक साथ रखने थे, तो इसीलिए मैंने ये फ़ाइल ऑर्डर की थी। चलिए आप लोग वीडियो देखिए। अगर आप लोग को फ़ाइल पसंद आए, वैसे आप लोग को भी फ़ाइल की ज़रूरत हो तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, आप लोग भी ले सकते हो। और हाँ, आप लोग को वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियोज़। हेलो गाइस, वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल। मैंने फ़्लिपकार्ट से एक फ़ाइल ऑर्डर की थी जिसकी आज डिलीवरी हो गई है। सो आज मैं अपने फ़ाइल की अनबॉक्सिंग करने वाली हूँ। वैसे ये फ़ाइल मैंने फ़्लिपकार्ट से ऑर्डर की थी। इसके प्राइस 250 रुपीज़ है। और गाइस, फ़ाइल की क्वालिटी भी बहुत अच्छी है। और मैंने ये फ़ाइल वैसे इसलिए ली थी क्योंकि मुझे कॉलेज में एडमिशन कराना था, तो मेरे सारे डॉक्यूमेंट एक साथ रखने थे, तो इसीलिए मैंने ये फ़ाइल ऑर्डर की थी। चलिए आप लोग वीडियो देखिए। अगर आप लोग को फ़ाइल पसंद आए, वैसे आप लोग को भी फ़ाइल की ज़रूरत हो तो मैं लिंक